बारिश के मौसम में स्कूल से बच्चों को लेकर एक बस घूमने के लिए निकलती है। सभी बच्चे बस में मस्त हंसते, खेलते, गुनगुनाते हैं और ट्रिप का मजा लेते हैं। बस छिंदवाड़ा की खतरनाक घाटी से होकर गुजरती है। बच्चे मस्ती करते हुए एंजॉय कर रहे होते हैं, लेकिन तभी अचानक से एक बड़ी चट्टान बस के ऊपर गिरती है। बच्चे डर जाते हैं और चिल्लाने लगते हैं। तभी सामने से भारतीय सेना के SF का एक जवान बाइक से ड्यूटी पर जा रहा होता है। जवान तुरंत सामने आता है और बिना देरी किए बस के ऊपर चढ़कर चट्टान को धक्का मारकर खाई में गिरा देता है। बस का ड्राइवर घायल हो चुका होता है। जवान बिना समय गंवाए बस ड्राइवर की सीट पर बैठता है और सभी बच्चों को सुरक्षित उनके घर पहुंचा देता है।